वाइस चेयरमैन पंजाब कौमी अमन फोर्स कमेटी बराए बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी पाकिस्तान जवार मलक गुलाम जिलानी ने अहमदपुर सियाल के सैलाब से मुतासा इलाका 5 मरला स्कीम कॉलोनी बस्ती सजावल चद्दड़ का दौरा किया। इसी वाले से तफसीलात बता रहे हैं तनवीर हुसैन अपनी इस रिपोर्ट में। वाइस चेयरमैन पंजाब कौमी अमन फोर्स कमेटी बराए बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी पाकिस्तान जिले सदर जमातो सालहीन पाकिस्तान तहसील स्पोर्ट्स सदर अहमदपुर सियाल और सोशल वर्कर जवार मलिक गुलाम जिलानी ने सैलाब से मुतासरा इलाका 5 मरला स्कीम कॉलोनी बस्ती सुजावल चद्दड़ का दौरा किया। कॉलोनी पहुंचने पर नून बिरादरान राना अब्दुल जब्बार नून और राना अब्दुल वकार नून ने हार पहनाकर उनका बड़ी गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। उन्होंने सैलाब मुतासरीन से मुलाकात और उनकी दिलजोई की और उन्हें एडवांस ईद की मुबारकबाद भी दी। नून बिरादरान की तरफ से सैलाब मुतासरीन में ईद राशन पैकेज की तकसीम की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी भी शिरकत की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब से मैं इनके पास आता हूँ अक्सर ये लोगों की खिदमत करते हैं, लोग बहुत इन पर खुश हैं। सैलाब के दौरान भी मैं आता रहा हूँ तो लोगों की इन्होंने बहुत बढ़ चढ़ कर खिदमत की। आज मुझे फिर इन्होंने दावत दी तो लोगों की आज फिर रमज़ान के हवाले से लोगों की फिर ईदें की खुशी बांटने के लिए राशन दे रहे हैं। तो मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मुझे इन्होंने दावत दी। और देखें, गरीबों के साथ तामन करना और गरीबों के साथ मिलकर बैठना, गरीबों को मिलना, ये इसमें अल्लाह ताला की रज़ा आ जाती है। तो मैं कुरान मजीद में है अल्लाह ताला के साथ खूबसूरत है, जो इंसान खूबसूरत काम करता है रब की ज़ात इन्हीं पसंद करती है। तो मैं राना जब्बार और राना वकार और इनके वालिद अंकल का शुक्रगुजार। जवार मलिक गुलाम जिलानी ने राना रियाज अहमद नून और उनके साहिबजादों राना अब्दुल जब्बार और राना अब्दुल वकार नून के हमरा कॉलोनी की सैलाब से मुतासरा मस्जिद का भी विजिट किया और अहले देह पर जोर दिया कि मस्जिद के वॉशरूम की तामीर और मस्जिद की तज़ईनो आराइश का काम शुरू करवाएं। इस ज़िम्न में उन्होंने अपने तावन की भी भरपूर यकीन दहानी कराई। कॉलोनी में तशरीफ आवरी पर नून बिरादरान ने जवार मलिक गुलाम जिलानी का शुक्रिया अदा किया। तनवीर हुसैन 50 न्यूज़ अहमदपुर सियाल।